अरे भाई, तू तो हर दिन मुझे देखकर कॉन्सर्ट शुरू कर देता है। आज दोस्ती का पार्सल लाया हूँ, बिस्किट एक्सप्रेस डिलीवरी। ओए, रिटर्न पॉलिसी भी नहीं रखा तूने? पागल कुत्ते ने मेरा स्नैक भी डिलीवर कर लिया अपने लिए। अब तो डॉग भी Amazon प्राइम लगता है, इंस्टेंट डिलीवरी कर गया। नेक्स्ट टाइम बिस्किट नहीं, रिटर्न पिकअप लाऊंगा और मैं डॉग को लॉक करूंगा प्राइम